Hi guys, this is Keshav Malpani. I welcome all of you to yet another session of 12 Minutes to CLAT. Today I'm going to discuss and I would say I will answer certain very important questions and very relevant questions that a lot of CLAT aspirants generally have in mind. And I've made a list of 7 most frequently asked questions, most frequent doubts that the students have. Or you could say these could be certain misconceptions that you might have. So I'm going to do away with those misconceptions, and if these are your doubts as well when you're starting your preparation or during your preparation, so you can get them cleared today itself and you can have a smooth preparation time for yourself. मतलब कई बार ऐसा होता है कि इन questions से इतना ज़्यादा struggle कर रहे होते हैं कि हमको पता नहीं होता कि हम कैसे preparation करें. So we make the wrong strategy for ourselves. We keep doing, you could say, on staying on that path for quite some time. और फिर हम गलती कर देते हैं. कभी ऐसा होता है कि बहुत late हो जाता है while we realize कि हमने वो गलती कर दी है. So when you watch this session till the end, you will understand what are the kind of problems that you should not make while you could say studying for CLAT or while preparing for CLAT. So these are certain points that I'm going to be discussing in this session. The first one here is that a lot of students have this doubt ki hum kuch particular sources refer kar rahe hain, maan lo current affairs ke liye, right? So are those sources enough? कोई मेरे पास लेकर आएगा कि sir I have these many compendiums, मैं इसमें से कोई एक compendium पढ़ लूँ, I am attending your classes, are those enough? Now see, the question you need to ask yourself here is, अगर आपको कोई इस बात का आंसर सही बता पाएगा, if any of your mentor is telling कि you can only study from this particular resource for current affairs and that would be sufficient, that person is only bluffing with you. Because अगर कोई इतना ज़्यादा बता पा रहा है, इतना accurately बता पा रहा है, so that person can clearly only teach you from that particular resource, right? But if you look at current affairs, whoever is teaching you current affairs, they have to refer to multiple sources. So your primary resource for current affairs is always going to be the newspaper. Uske alawa, you can have to refer to different resources so that you're able to cover a lot of topics, right? You can attend my classes, you can also refer to multiple compendiums. Compendium mein aise kar sakte ho ki chalo koi bhi ek compendium kar liya, right? Aisa nahi hai ki hum log 4 compendium kar rahe hain because they are bulky. But aisa nahi karenge ki hum ek hi cheez par stuck ho jayenge aur bas wahi se, ye koi hamara school ka exam nahi hai na ki bas ek hi kitab se question aayenge. Waise nahi hota hai. So current affair we understand is slightly big, although उसको exam में करने में सबसे कम time लगता है, but उसकी preparation में सबसे ज़्यादा time लगता है. So we need to understand कि कभी भी ये enough और sufficient वाले words current affair के लिए हमारे dictionary में नहीं होने चाहिए when it comes to CLAT preparation. So the second question that a lot of you ask me is how many hours to study during the CLAT preparation. बहुत सारे students को ये होता है कि 4 घंटे में हो जाएगा, 6 में हो जाएगा, 2 में हो जाएगा. What you need to understand here is कि hours matter नहीं करते. What matters is as to what are you doing in those hours. फॉर एग्जाम्पल मैं 8 घंटे पढ़ता हूँ रोज, ओके आई स्टडी फॉर 8 आवर्स एवरी डे, बट आउट ऑफ दोज 8 आवर्स आई हैव माई फोन इन माई हैंड्स एंड फॉर दोज 2 आवर्स है ना, कोई भी दिन के 2 घंटे ड्यूरिंग दैट स्टडी टाइम आई वॉच रील्स ऑन इंस्टाग्राम. नाउ आउट ऑफ दोज 8 आवर्स आई विल नॉट हैव एफिशियंटली स्टडीड फॉर इवन 4 आवर्स, ऑल्दो आई वुड काउंट इट एज 8 आवर्स. सो रैदर देन काउंटिंग आवर्स इन योर प्रेपरेशन, माई सजेशन हियर वुड बी वेक अप एवरी मॉर्निंग, मेक अ प्लान फॉर योरसेल्फ एज टू व्हाट डू यू हैव टू डू इन द एंटायर डे. The number of questions you have to solve, the topics you have to do, the sections you have to study on that daily basis. Right? अगर mock test day, तो mock test करना है, उसको analyze करना है, कौन सी classes करनी है on particular day पे. ये आप सुबह plan बना लो daily का and you can continue with that plan till the end of the day and try completing that rather than thinking कि हम लोग कितने घंटे पढ़े. Because when you're preparing for CLAT, stop counting hours now. Every hour where you are free, you have to study for CLAT, other than obviously the time you take out for leisure. कुछ टाइम हम निकाल सकते हैं to get freshen up and come back to the preparation, but you will have to give a single-headed preparation for CLAT. हम ये नहीं कर सकते कि हम थोड़ा time 12th को दे रहे हैं, थोड़ा बहुत तो चलो ठीक है, you're going to school, you will have to study for school as well, but school को हमें secondary रखना पड़ेगा, CLAT को primary, you could say, हमें एक approach के साथ में, we'll have to approach it. Now third question that a lot of students have in mind is, are newspaper reading necessary or are they compulsory? Because when we start reading newspaper, we kind of realize that newspaper reading is taking a lot of our time. Other than that time, it's a daily commitment. मतलब उसमें कोई Sunday नहीं आता, कोई भी festival नहीं आता, we have to do it on a daily basis. Mocks में ऐसे होता है कि हफ्ते में 2 या 3 बार करने हैं, लेकिन कैसे newspapers रोज पढ़ें is a struggle for most of us. See, what we have to understand is, मैंने पिछले वीडियो में भी अभी बताया था कि CLAT is 70% practice based and 30% concepts. So if you do not practice properly, you will not be able to clear CLAT. And how will you be able to practice properly when you have a good reading speed? And good reading speed can only be inculcated by reading newspapers every single day.
फॉर योर कन्वीनियंस आई थिंक यू गाइज वुड नो मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर आई पुट द इंपॉर्टेंट हेडलाइंस ऑफ द हिंदू एवरी सिंगल डे. तो आप सिर्फ उसी हेडलाइंस को पढ़ सकते हो बट रीडिंग इट वुड बी एब्सोल्युटली कंपलसरी. देयर इज नो यू कुड से सेकंड थॉट्स अबाउट इट. आपको पढ़ना ही पड़ेगा बिकॉज दैट इज द नेसेसिटी और द रिक्वायरमेंट ऑफ द एग्जाम. द फोर्थ क्वेश्चन दैट कम्स टू माय माइंड आफ्टर और कुड से एवरी एस्पिरेंट्स माइंड आफ्टर दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन इज न्यूज़पेपर की बात में कि शुड वी मेक नोट्स फ्रॉम द न्यूज़पेपर्स. द आंसर टू दिस इज अगेन गोइंग टू बी यस बट वॉट नोट शुड यू मेक इज अ वेरी रेलेवेंट क्वेश्चन हियर. कि आप लोग क्या क्या नोट्स बनाओगे. सो व्हाट यू कैन डू इज देयर आर टू टाइप्स ऑफ थिंग्स दैट हैपन जनरली व्हेन इट कम्स टू करंट अफेयर्स इन न्यूज़पेपर. और करंट अफेयर्स के ही नोट्स बनाने एंड वोकैबुलरी के नोट्स बनाने हमें न्यूज़पेपर से. तो करंट अफेयर्स के नोट्स कैसे बनाओगे. कुछ टॉपिक्स ऐसे होंगे जो आपने शायद पहले कर लिए होंगे और न्यूज़पेपर में उनको कुछ एक्सटेंशन आया होगा. सो व्हेन एवर यू मेक नोट्स फ्रॉम करंट अफेयर्स किसी भी पॉइंट से, मतलब चाहे अपने क्लासेस से बना रहे हो या किसी कंपेंडियम से बना रहे हो, हर से टॉपिक के बाद में एक पेज छोड़ दिया करो. बिकॉज देयर आर सर्टेन चेंजेस मेड टू ऑलमोस्ट ईच एंड एवरी टॉपिक ड्यूरिंग अ पीरियड ऑफ टाइम. तो आप वहां पर जो अपडेटेड चीज है ना उसको भी लिख पाओगे वो एडिट पेज में. कई बार क्या होता है कि हम एक ही टॉपिक के नोट्स को चार जगह बना देते हैं, इट गेट्स वेरी डिफिकल्ट फॉर अस टू रिवाइज देन. तो इसीलिए नोट मेकिंग इज एब्सोल्युटली नेसेसरी. आप कहीं से भी करंट अफेयर्स प्रिपेयर करो. न्यूज़पेपर से यू कैन ओनली नोट डाउन सर्टेन इंपॉर्टेंट फैक्ट्स दैट यू फील आर रेलेवेंट. अदर देन दैट यू कैन मेंटेन अ सेपरेट नोटबुक फॉर वोकैबुलरी एज वेल. बिकॉज ऐसा देखा गया है दैट इन आर क्लैट एग्जाम पर्टिकुलरली अंडर द न्यू पैटर्न ऑल्सो अ लॉट ऑफ एक्सप्रेशन अ लॉट ऑफ वर्ड्स दैट आर यूज्ड इन न्यूज़पेपर्स आर डायरेक्टली आज इन द वोकैबुलरी सेक्शन. यू कुड से द वोकैबुलरी क्वेश्चन दैट जनरली आज इन द इंग्लिश लैंग्वेज सेक्शन. तो इसीलिए आपका अगर वोकैबुलरी स्ट्रॉन्ग होगी यू विल बी एबल टू अंडरस्टैंड अ लॉट ऑफ पैसेजेस क्वाइट इजिली इन इंग्लिश, इन लीगल रीजनिंग, इन क्रिटिकल रीजनिंग एज वेल. काफी ईजी हो जाएगा आपको तीनों सेक्शन के लिए. तो वोकैबुलरी स्ट्रॉन्ग करने का न्यूज़पेपर इज द प्राइमरी रिसोर्स अगेन. नाउ अ लॉट ऑफ स्टूडेंट्स जनरली आस्क व्हाट इज द करेक्ट पैटर्न ऑफ सॉल्विंग द क्वेश्चन पेपर. मतलब अगर मेरे को क्लैट का मॉक टेस्ट देना है या फिर फाइनल एग्जाम भी देना है तो मैं किस पैटर्न में सॉल्व करूं. नाउ देयर इज नो स्ट्रेट जैकेट आंसर टू दिस क्वेश्चन. आई विल टेल यू व्हाई. बिकॉज देयर आर थ्री हैवी रीडिंग सेक्शंस, ठीक है, व्हिच इज इंग्लिश, क्रिटिकल रीजनिंग एंड लीगल रीजनिंग. तो अब क्या होता है कि इन तीन में से सबका एक प्रेफर्ड सेक्शन होता है. व्हाट अ जनरल एडवाइस दैट आई गिव टू स्टूडेंट्स हियर इज कि आप डोंट डू बैक टू बैक दोस सेक्शन दैट आर टू हैवी रीडिंग. इंग्लिश के बाद ही अगर मैं लीगल रीजनिंग करूंगा ना तो एकदम से बहुत ज्यादा लोड आता है बिकॉज आई हैव टू रीड टू मच बैक टू बैक. That is not advisable. But start कहाँ से करना है that is going to be your personal choice because इन तीन sections में से भी जो major heavy reading sections है हमारी एक preference होती है. I may like English more, तो मैं आपको बोल दूंगा कि आप English कर लो. But आपको लगेगा कि मुझे तो critical reasoning ज़्यादा पसंद था तो आप पहले critical reasoning कर लो. That is not a concern. लेकिन उसके बीच में करंट अफेयर्स रख सकते हो, सेकंड पे करंट अफेयर्स को रख सकते हो एंड उसके बाद में आप कोई और हैवी रीडिंग सेक्शन पकड़ सकते हो बिकॉज करंट अफेयर विल गिव यू दैट मच नीडेड ब्रीदर. क्लैट में आपको इतना टाइम नहीं होता कि हम गए और पानी पीकर वापस आ गए क्योंकि 120 मिनट्स है. उसमें क्वेश्चन सॉल्व करना एक अपने आप में एक प्रॉब्लम होती है बिकॉज धीरे धीरे हम लोग अपनी रीडिंग स्पीड बढ़ाते हैं, राइट. तो 120 मिनट्स वैसे भी हमको कम लगते हैं तो हमें ऐसे ही ब्रेक्स लेने पड़ेंगे वेर वी हॉप ऑन एंड हॉप ऑफ बिटवीन दी हैवी रीडिंग एंड लेस यू कैन से रीडिंग वाले सेक्शन विच इज करंट अफेयर्स एंड मैथ्स. विच ब्रिंग्स मी टू माय सिक्स्थ पॉइंट इज क्या हमको मैथ्स करनी चाहिए, शुड वी डू मैथ्स एट ऑल. सो इसमें मेरी आई हैड अ कॉन्वर्सेशन विद वन ऑफ द क्लैट एस्पिरेंट. सो ही वाज टेलिंग मी सर 11th और 12th में आई डोंट हैव मैथ्स, इसलिए मेरा मैथ्स बहुत वीक है. सो आई टोल्ड हिम कि भाई 11th 12th का मैथ्स नहीं आता है क्लैट में, इट्स ओनली 8th स्टैंडर्ड लेवल. ही सेड कि सर मेरा तो बचपन से ही वीक है, ठीक है, आई एम नॉट गुड एट मैथ्स फ्रॉम द वेरी बिगनिंग. मेरा फर्स्ट स्टैंडर्ड में ही वीक था. एंड आई थिंक व्हेन आई से दिस अ लॉट ऑफ यू विल फील क्वाइट रिलेटेबल कि हाँ सर हमारा भी काफी खराब था, राइट. सो व्हाट यू हैव टू अंडरस्टैंड हियर इज that even though our maths was a little weak, the only reason it was weak was we did not practice enough in school. But yahan par kya hai ki is exam ki requirement ye hai ki aapko basic sa maths aana chahiye. There are maximum 6 or 7 topics that you have to do for CLAT naye pattern mein, kyunki jo data interpretation type questions aate hain na wo sirf inhi 6-7 topics se hi ban sakte hain. To aap log in 6-7 topics ko please thoda zyada practice karo. Don't procrastinate math because I don't want ki baki logo ke liye paper 150 marks kare aur aapke liye 135 kare. बिकॉज वहीं पर आपका एक मेजर डिसएडवांटेज हो जाएगा एंड यू विल नॉट बी एबल टू कवर अप विद दोस पीपल. सो इवन इफ यू आर गेटिंग से 7-10 मार्क्स इन दी डेटा इंटरप्रिटेशन सेक्शन दैट इज नॉट अ प्रॉब्लम. बट वो 7 से 10 जितने भी आप नंबर ला पाओगे ना दे विल बी अ ह्यूज बोनस टू योर ओवरऑल स्कोर एंड योर ओवरऑल रैंक इन क्लैट. सो दैट विल हेल्प यू सफिशियंटली एंड क्वाइट अ लॉट. अनदर क्वेश्चन दैट अ लॉट ऑफ यू आस्क एंड आई वुड नॉट ब्लेम यू फॉर दिस इज कि क्या हम पहले कोर्स खत्म कर लें या सिलेबस खत्म कर लें एंड देन स्टार्ट डूइंग मॉक टेस्ट. नाउ दैट इज अ प्रॉब्लम, राइट. बिकॉज अगर आप पहले सिलेबस खत्म करने जाओगे तो ये तो पहली बात पता ही नहीं कि सिलेबस क्या है. करंट अफेयर्स का सिलेबस तो रोज ही बढ़ रहा है, ठीक है. अभी मैंने ये वीडियो बनाया है, अभी मैं यहाँ पर बैठा हुआ 10-12 मिनट, उसके बाद में 10-12 मिनट में कम से कम 4-5 नए करंट अफेयर आ गए होंगे, ठीक है. तो ये रोज होता है, रोज इतने सारे नए करंट अफेयर आते हैं, रोज हम क्लासेस कर रहे हैं, रोज डिस्कस करते रहते हैं. तो
व्हाट इज द सिलेबस ये तो पता ही नहीं है। तो अगर आप सिलेबस करने जाओगे ना, सिर्फ वो स्कूल वाली अप्रोच अगर हम अडॉप्ट करेंगे ना, तो हमारा सिलेबस ही खत्म होता रहेगा, कभी प्रैक्टिस ही नहीं होगी। जैसे मैंने आपको बताया कि 70% प्रैक्टिस ओरिएंटेड पेपर है, तो विद इन 7 to 10 days ऑफ यू एंटरिंग इन टू द प्रेपरेशन, जब आपको एक बेसिक सा आइडिया लग जाए क्लैट क्या होता है, स्टार्ट सॉल्विंग क्वेश्चंस। आपके कम नंबर आएंगे कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपको एटलीस्ट ये समझ में आ जाएगा कि आपसे वो 120 मिनट्स में क्वेश्चंस होते कितने हैं, राइट। इट इज अ सुपर पावर, एक क्लैट एस्पिरेंट की सुपर पावर है कि अगर वो 140 प्लस क्वेश्चंस एग्जाम में देख पाता है तो ठीक है, अगर आप 140 प्लस क्वेश्चंस एग्जाम में दे पाते हो तो ये आपकी सुपर पावर है। लेकिन अगर आप नहीं देख पाते हो तो सुपर पावर डेवलप भी हो सकती है, वो इनहेरेंटली कोई लेकर पैदा नहीं होता उसको, तो हम डेवलप कर सकते हैं। दैट विल ओनली हैपन व्हेन वी प्रैक्टिस इनफ, राइट। सो डोंट वेट और डोंट यू कुड से, कई बार हम आलसी भी हो जाते हैं कि यार कर लेंगे प्रेपरेशन, थोड़ा सा आलस आता है ना बैठना क्वेश्चन सॉल्व करना, पढ़ना थोड़ा ज्यादा इजी लगता है। तो इसीलिए प्लीज सॉल्व एज मेनी क्वेश्चंस एज पॉसिबल, एंड दीज आर द 7 मोस्ट फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस टू मी बाय एस्पिरेंट्स ऑलमोस्ट एवरी सिंगल डे। आई एम क्वाइट श्योर दैट आई वाज एबल टू आंसर ऑल योर कंसर्न्स हियर, बट इफ यू हैव एनी अदर कंसर्न फील फ्री टू मेंशन इन द कमेंट बॉक्स, आई विल बी वेरी हैप्पी टू टेक इट फ्रॉम देयर। अदर देन दैट यू कैन ऑल्सो अटेंड माई क्लासेस ऑन अनअकैडमी, आई बीन डूइंग क्लासेस इन लीगल रीजनिंग एंड इन करंट अफेयर्स ऑलमोस्ट एवरी सिंगल डे। सो दैट्स इट अबाउट द सेशन फ्रॉम माय एंड। इफ यू लाइक माई सेशंस प्लीज सब्सक्राइब टू दिस चैनल, प्रेस द बेल आइकन एंड डोंट मिस एनी अपडेट्स फ्रॉम अस। Keep sharing my videos with everybody that you feel would need in the CLAT community. Thank you so much guys. See you again in the next video.